तो फाइनली हमारे पास एक गाड़ी आई है स्क्रैम, और ये ज़्यादा चली हुई नहीं है, अभी नॉर्मल चली हुई गाड़ी है। इसके इंजन की प्रॉब्लम क्या आ रही है मैं एक बार आपको दिखाता हूँ। तो ये करी हमने चाबी ऑन, जैसे ही हम गाड़ी में सेल्फ लगा रहे हैं ये प्रॉब्लम आ रही है इसके अंदर। तो इसका इंजन हो गया है फ़िलहाल सीज, मतलब चल नहीं रहा, इंजन जाम हो गया है। तो अब इसके ऊपर हमने क्या क्या चेक करना है, सबसे पहले इसका टैंक खोलेंगे, हेड का टॉप खोलेंगे, फिर देखते हैं कि अंदर क्या घसा हो गया इसमें। तो मैं फटाफट इसका टैंक खोलता हूँ। अब हम खोलेंगे इसका टैप, जो टॉप है हमारा। टॉप खोलने के लिए हमने क्या करना है, सबसे पहले हमने इनलेट और एग्जॉस्ट वाले ये दोनों रॉकर कवर खोलने हैं, फिर इनके सारे नट बोल्ट खोलने हैं। तो करते हैं प्रोसेस शुरू। Cocaine in my nose, got rose in my cup though. Started climbing my pole, she got me locked in on cup though. Cocaine in my nose, got rose in my cup though. Started climbing my pole, she got me locked in on cup though. हमने इसका जो टैपिट कवर है ऊपर का टॉप हेड का वो खोल दिया है, और अब करते हैं इसका सारा सामान चेक, क्या क्या ख़राब निकला फिर आपको बता दें। ये यहाँ तक इतना खुल गया। फुल भाई
Cocaine in my nose, got rose in my cup, though. Started climbing my phone, she got me locked in on cup, though. Cocaine in my nose, got rose in my cup, though. Started climbing my phone, she got me locked in on cup, though. तो फाइनली दोस्तों हमने इस गाड़ी का हाफ इंजन खोला तो अंदर से ये निकला। ये इसकी हेड की कंडीशन है, आप देख सकते हैं। ये हेड टूटा हुआ निकला सारा कुछ, इसका बाल बूल। और मैं आपको दिखाता हूँ पिस्टन की हालत क्या है। तो ये पिस्टन है, सारी गाड़ी के हेड लग गए पूरी तरह से। और अब बचता है इसका ये क्रैंक हमारी ओके है, तो हम इसका इतना ही इंजन खोलेंगे, इससे ज़्यादा नहीं खोलेंगे। और आप देख सकते हैं गाड़ी चली कितनी में, एक बार आपको दिखाता हूँ। कुल 12,000 चली हुई गाड़ी है और 12,000 में इसका इंजन खुल गया गाड़ी का। तो इस वीडियो में ना दोस्तों इतना ही कि हमने इसको डिसमेंटल करके दिखाया था खोल के। ये ज़्यादा सामान है इसका, और अगले पार्ट में हम करेंगे इसको फिट। अभी इसमें 2-3 दिन लगने, इसलिए इस वीडियो का अभी नहीं पार्ट बनाया अगला वाला हमने। तो अब इस वीडियो में हम अगले वीडियो में बताएंगे कि हम क्या क्या चेंज करने वाले हैं इसके अंदर। तो इतना इंजन खुल चुका है गाड़ी का, ये आप कंडीशन देख सकते हैं। तो ये मैं बनाऊंगा अगले पार्ट में असेंबलिंग इसकी, कि क्या क्या इसके अंदर हम नया डाल रहे हैं। और ये जो परेशानी इस गाड़ी में हुई है, इससे आप कैसे बच सकते हैं, जो आपके साथ भी ना हो परेशानी। तो उसके लिए बात करेंगे हम दूसरे वाले पार्ट में, जिसका हम फाइनल पार्ट बनाएंगे इसका फिटिंग का। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।